दोस्तों सुबह सुबह के दृश्य देख रहे हैं आप। बिल्कुल सुबह के करीब 5:45 का समय है। कुछ इस तरह का दृश्य है। निहारिका कॉम्प्लेक्स है। करते हैं सुबह सुबह के ताज़ा दृश्य दिखा रहा हूँ। ऊपर देखिए आप, सुबह सुबह का मॉर्निंग स्टार चमक रहा है ऊपर। जय माता दी। तो दोस्तों आ चुका हूँ मैं इस समय दर्शनी द्वार पे। सामने देखिए, तो इसलिए आया हूँ कि चलिए माथा टेकते हैं यहीं पे इसी दर्शनी द्वार से, और आज अपने शहर की तरफ प्रस्थान करते हैं। और आरती का दौर यहाँ पे आरंभ है। जय माता दी। फिलहाल मैं माथा टेकते हैं और आपको लेके चलेंगे फिर कटरा चौक पे। जय माता दी। माता वैष्णो देवी के सभी लाडले भक्तों को जय माता दी। तो दोस्तों आज के दिन हम जानेंगे कटरा में किस तरह की स्थितियाँ हैं, किस तरह की जो घोषणा हुई थी श्राइन बोर्ड द्वारा 3 दिन यात्रा बंद रखने की। आज उसका तीसरा और अंतिम दिन है और जानने की कोशिश करेंगे आज से यात्रा, कल से यात्रा आरंभ होगी या नहीं होगी, क्या लेटेस्ट अपडेट होंगे, क्या जानकारियाँ होंगी और किस तरह का वेदर आपको देखने को मिलने वाला है। सभी जानकारियाँ जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आज है 7 अक्टूबर 2025 और आपको सीधा लेके चलते हैं। सबसे पहले दर्शन प्राप्त करते हैं श्री माता वैष्णो देवी की पवित्र पावन पिंडियों के। जय माता दी। तो दोस्तों सबसे पहले दर्शन प्राप्त कीजिए माता वैष्णो देवी के दरबार की तीनों पिंडियों में, जिसमें आप पिंडी स्वरूप में माता महालक्ष्मी, माता महासरस्वती, साथ ही साथ माता महाकाली के दर्शन प्राप्त कर पा रहे हैं। साथ ही साथ दर्शन प्राप्त कर पा रहे हैं जो अखंड ज्योत हमेशा इसी तरह प्रज्वलित रहती है माता वैष्णो देवी के दरबार में, उसके दर्शन कर पा रहे हैं। और सामने लिखे प्लेटफॉर्म पे भव्य और सुंदर तरीके से भगवान श्री राम जी का नाम लिखा गया है। जय माता दी। तो दोस्तों सामने दर्शन कर पा रहे हैं आज के ताज़ा दृश्य, ताज़ा नज़ारा श्री माता वैष्णो देवी के दर्शनी द्वार से, जिसे स्वागत द्वार के नाम से ही जाना जाता है। आप देख सकते हैं स्वागत द्वार बिल्कुल इस समय सुनसान और वीरान पड़ा है। किसी तरह की कोई चहल पहल, कोई यात्री यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा। माता वैष्णो देवी के भवन पे इस समय दौर, आरती का जो दौर है वो आरंभ चल रहा है। सामने LED स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। साथ ही साथ देख पा रहे हैं त्रिकुटा पर्वत का सुंदर खूबसूरत नज़ारा। हल्के हल्के बादलों की जो धुंध है वो इस समय आपको त्रिकुटा पर्वत पर देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं किस तरह के माहौल रहने वाला है, क्या यात्रा आगे देखने को मिलेगी, यात्रा आरंभ होगी या नहीं होगी। तो उसके बारे में जो अपडेट है वो शाम तक सूचना प्राप्त होगी। श्राइन बोर्ड यात्रा शुरू करने जा रहा है या नहीं जा रहा है। फिलहाल मैं आपको लेके चलता हूँ कटरा के मुख्य चौक पे, वहाँ से जो आपको दृश्य होंगे वो दिखाएंगे। और साथ ही साथ RFID कार्ड काउंटर की क्या स्थिति है और कल यात्रा खुलेगी तो किस तरह की वहाँ पे हलचल रहने वाली है, सभी जानकारियाँ देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए चलते हैं कटरा के मुख्य चौक पे। जय माता दी। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं कटरा के मुख्य चौक पे। ताज़ा नज़ारा, ताज़ा दृश्य आज 7 तारीख का आप देख सकते हैं माता वैष्णो देवी के कटरा चौक से। साथ ही साथ दृश्य दिख पा रहे हैं आप लोग माता वैष्णो देवी के पवित्र पावन त्रिकुट पर्वत पे। बात करें कटरा में इस समय किस तरह की स्थितियाँ, किस तरह का माहौल है, तो आपको बताना चाहूँगा कटरा में कल रात से लगातार बारिश का दौर जारी है और पूरी रात लगातार बारिश, हल्की और तेज मध्यम दर्जे की बारिश लगातार देखने को मिलती रही है। कुछ इस तरह का दृश्य आपको कटरा चौक पे देखने को मिल रहा है। RFID कार्ड काउंटर सामने आप देख सकते हैं दृश्य में, और वहाँ पे ताला लगा हुआ है। किसी तरह की कोई आपको वहाँ पे यात्री आपको देखने को नहीं मिलेंगे। पूरा कटरा इस समय आपको सुनसान दिखाई दे रहा है और किसी तरह की कोई चहल पहल यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। बात करें वेदर की, तो वेदर आने वाले समय में कुछ इसी तरह का रहने वाला है। आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जैसे जैसे बारिश पड़ी है तो इस समय कटरा में सुबह के और शाम रात के समय ठंड का एहसास होने वाला है। तो अपने साथ आएँ तो निश्चित तौर पे गर्म कपड़े अवश्य लेके आइए। साथ ही साथ अगर यात्रा आरंभ हो जाती है कल 8 तारीख से, तो उसके बाद आपको भवन पे जाएंगे तो भवन पे भी आपको ठंड का सामना करना पड़ सकता है। तो अपने साथ गर्म कपड़े अवश्य कैरी करें ताकि आपके साथ जो बच्चे हैं, बुजुर्ग आ रहे हैं और स्वयं आपको भी किसी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। आने वाले समय में अब की बार ठंड का जो एहसास है वो जल्दी होने वाला है। जल्दी आगाज़ होगा ठंड का, क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिशें हुई हैं और उसकी वजह से जम्मू कश्मीर के कुछ ऊपरी पहाड़ों पर बर्फबारी भी देखने को मिली है, जिसकी वजह से आपको कटरा में ठंड का एहसास होने वाला है। तो आएँ तो प्रिपेयर होकर आएँ, किसी तरह की कोई लापरवाही ना बरतें और सावधानी से अपनी यात्रा की तरफ प्रस्थान करें। कुछ ऐसे जानकारियाँ जो महत्वपूर्ण जानकारी जो मैंने देने की कोशिश करी है। बात करेंगे श्राइन बोर्ड द्वारा जो निर्देश जारी किए गए हैं, जहाँ जहाँ जिस तरह से निर्देश जारी करता है श्राइन बोर्ड उसका पालन कीजिए। अगर श्राइन बोर्ड द्वारा यहाँ पे कहीं पे स्लोगन लगाए गए हैं, सूचना पट लगाए गए हैं कि यहाँ पे ना रुके, स्लाइड का खतरा है, तो वहाँ पे ना रुके और श्राइन बोर्ड को कोऑपरेट करते हुए अपना माता वैष्णो देवी की यात्रा की तरफ प्रस्थान करें। यात्रा का जो लेके अपडेट होगा वो आपको हम कल, अगर रात तक कोई अपडेट आया तो जानकारी देंगे, नहीं तो कल सुबह के वीडियो में अगर यात्रा आरंभ रहती है तो कल के अपडेट में आपको बताने की कोशिश करेंगे यात्रा आरंभ हुई है या नहीं हुई है। जो भी जानकारियाँ होंगी आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे। जय माता दी। तो दोस्तों मैंने आपको कटरा के मुख्य दृश्य दिखा दिए, सुबह सुबह का ताज़ा नज़ारा, ताज़ा दृश्य दिखाया और साथ ही साथ वेदर के बारे में कुछ जानकारी देने की कोशिश कर रही हैं।
अब बात करते हैं यात्रा मार्ग और भवन पे आपको क्या क्या सुविधाएं मिलने जा रही हैं। सबसे पहले बात करेंगे घोड़े पिट्ठू पालकी की सुविधाएं। घोड़े पिट्ठू पालकी की सुविधा आपको सुचारू रूप से मिलने वाली है। हो सकता है कुछ संख्या में कमी हो इनके, लेकिन निश्चित तौर पे आपको घोड़े पिट्ठू पालकी की सुविधाएं आपको देखने को मिलेंगी। कल से अगर यात्रा आरंभ होती है तो आप निश्चित तौर पर अपना घोड़े पिट्ठू पालकी से अगर आपको यात्रा करनी है तो आपको यात्रा मार्ग पे इन सुविधाओं का सुचारू रूप से आपको मिलने जा रही हैं। बात करें भवन पे आपको जो रोपवे की जो मुख्य सुविधा है रोपवे की, वो आपको कंटिन्यू लगातार मिलेगी, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। और बारिश तेज़ होती है या तेज़ हवाएं चलती हैं तो हो सकता है रोपवे में दिक्कत हो, लेकिन रोपवे की सुविधाएं आपको आसानी से प्राप्त होने वाली हैं। बात करें यात्रियों की संख्या की तो यात्रियों की संख्या अभी नॉर्मल रहने वाली है। ज़्यादा भीड़ भाड़ आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि ज़्यादातर जो यात्रियों की जो 3 दिन यात्रा बंद रहने वजह से काफ़ी संख्या में यात्रियों ने अपनी ट्रेनें वगैरह टिकट वगैरह कैंसिल कराई होंगी। तो आप निश्चित होकर यात्रा करें। सबसे पहले कटरा में सुबह 4 बजे लाइन में लगकर अपना यात्रा कार्ड प्राप्त करें, और जैसे ही कोई अपडेट आता है तो आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे शाम तक जो भी अपडेट आएगा यात्रा का। नहीं तो कल सुबह वीडियो बनाकर आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे, यात्रा खुली है नहीं खुली है, जो भी जानकारियाँ होंगी आपको वीडियो के द्वारा बताने की कोशिश करेंगे। ये थी महत्वपूर्ण जानकारियाँ। और आप आएँ तो अपना प्रिपेयर होकर आएँ, अपने साथ पूरी सावधानी मेजर सेफ्टी मेजर लेकर साथ चलें। घोड़ा पिट्ठू पालकी की सुविधाएं आपको मिल ही जाएंगी। अपने साथ बच्चे या बुजुर्ग आ रहे हैं तो उनका खास ख्याल रखते हुए उनके लिए गर्म कपड़े और साथ ही साथ मेडिसिन वगैरह अवश्य कैरी करें, किसी तरह की कोई परेशानी है तो ताकि किसी तरह की समस्या देखने को ना मिले। भवन पे आपको ठंड निश्चित तौर पर मिलने वाली है, प्रिपेयर होकर आएँ। अपने साथ रेनकोट अम्ब्रेला अवश्य कैरी करें। का माता वैष्णो देवी के भवन पे त्रिकुटा पर्वत पे किस समय मौसम अपनी चाल बदल दे या रंग बदल दे उसके बारे में कहना अभी फिलहाल संभव नहीं होता कई बार, लेकिन अनुमान कुछ इसी तरह का है कि आने वाले दिनों में मौसम साफ रहने की उम्मीद है। और ठंड का दौर अब धीरे धीरे मौसम पे भवन पे भी आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो माता वैष्णो देवी का कटरा शहर है वहाँ पे भी आपको ठंड का एहसास होने वाला है सुबह शाम की। और मौसम अगर धूप खिलती है तो हेलीकॉप्टर की जो सुविधा, जिन लोगों ने ऑनलाइन हेलीकॉप्टर की बुकिंग करा रखी है, हेलीकॉप्टर की सुविधा भी उनको निश्चित तौर पर प्राप्त हो जाएगी, किसी तरह कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण मुख्य जानकारियाँ जो मैंने अपने को वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश करी हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। बस आपसे यही निवेदन रहेगा, कृपया करके वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय माता की लिखें और आगे शेयर अवश्य कीजिए ताकि औरों को भी इन जानकारियों का लाभ प्राप्त हो सके और अपनी यात्रा सुचारू रूप से कर पाएँ। रेलों की बात करें तो रेलवे कुछ काफ़ी ट्रेनें जो हैं फिलहाल भी रिस्टोर हो चुकी हैं। जो मुख्य ट्रेनें हैं अभी कुछ 2-4 ट्रेनें ऐसी हैं जो अभी कटरा तक अभी नहीं रिस्टोर हुई हैं, जिसमें श्री शक्ति एक्सप्रेस और कुछ ट्रेनें और हैं जो अभी फ़िलहाल रिस्टोर नहीं है, लेकिन आने समय में रेलों की जो स्थिति है उसमें भी सुधार आएगा और मैक्सिमम ट्रेनें आपको कटरा तक आपको चलते हुए देखने को मिलने वाली हैं। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ मैंने आपको देने की कोशिश करी वीडियो के माध्यम से। बस आपसे यही निवेदन है कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को आगे शेयर कीजिए ताकि औरों को भी इन जानकारियों का लाभ प्राप्त हो सके। फिलहाल आपसे आज्ञा चाहते हैं और अगले वीडियो में आपसे दोबारा जुड़ेंगे और नई जानकारियों के साथ लेटेस्ट अपडेट के साथ। जय माता दी।